الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بلند آواز نال پڑھی صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ صلاة وسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الله رب العزت دی حمد و ثنا تو بعد درود و سلام بارگاہ سید الانبیاء محبوب کبریا شافی روز جزا نبی اکرم شفیع معظم تاجدار بدحا سرور کائنات فخر موجودات باعث تخلیق کائنات صدر بزم کائنات مصدر کائنات وجہ کائنات جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ والہ وبارک وسلم دی بعد واجب الاحترام موجود محترم علماء کرام نعت خوانان شیرین لسان بانیان محفل نقیب محفل معززین علاقہ مہمانان گرامی ذی احتشام حاضرین و سامعین کرام اج دا اے پاکیزہ اجتماع بسلسلہ سالانہ محفل میلاد مصطفی صلی اللہ علیہ والہ وسلم آپ دی سیلا کا بگلا چوک لالیاں دے اندر انعقاد پذیر ہے میں شکر گزاراں انجمن غلامان مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دے تمام مراکین دا جنہاں نے اس محفل مبارکہ دے اہتمام فرمایا خصوصاً عزت ماب جناب حاجی غلام شبیر بھٹی صاحب امجد آٹوز لاری اڈا لالیاں والے محمد منشاہ گولڑوی صاحب جناب کامران شبیر چشتی محمد عمران بھٹی چشتی اور انہاں دے دیگر تمام معاونین فیصل موبائل والے حاجی رضوان عباس صاحب اور دیگر تمام احباب دعا ہے کہ رب تعالی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی غار صعود تے غار حراج گزرن والیاں راتاں دا صدقہ اللہ میری اور آپ احباب دی اج دی رات قبول فرما کے سارے سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے قرب جوار دے تمام علاقے تو آپ احباب جوک در جوک موج در موج ذوق در ذوق تشریف لے آئے رب تعالی ہر قدم تے نیکیاں دے ذخیرے عطا فرمائے جناب محمد جاوید بھٹی صاحب اور جناب غلام مرتضی بھٹی صاحب اپنا قافلہ لے کے سرگودہ شہر تو تشریف لے آئے اللہ رب العزت انہاں دا دیونا قبول فرمائے محمد انور عاصی صاحب اللہ رب العزت تمام نوجواناں دی حاضری نو قبول فرمائے میرے تو قبل آپ باب نے شاہ صاحب کی بلدہ خطاب نشان بھی سماعت فرمایا نقیب ملہ جناب رانا عدنان صاحب آپ دی نقابت دل پذیر نو بھی آپ باب سماعت فرما رہے سو اللہ تبارک و تعالی نبی پاک دے نطق دا صدقہ تمام دے لحن اور نطق دے اندر مزید برکات نصیب فرمائے سارے شام تو تسی بھی ہن تک تشریف فرماؤ یقیناً اس محفل مبارکہ تسا جتنے سانس لینے سارے ثواب لکھے گئے ہیں
कितनी खुशबख्त रात है जी हजूर के जिक्र च गुजर जाए। मैं चूंकि पहला प्रोग्राम तकरीर पहला बयान करना सी सरगोधा शहर के इलाका सिल्लावाली के अंदर, तो उतो हाजिरी पेश करके थोड़ी खिदमत मैं हाजिर होया। थोड़ा लेट हो गया मगर अलहमदुल्ला शुक्र है कि हाजिरी हो गई। नौजवान मेरे कान च बार बार कह रहे ने 5 घंटे तकरीर करे आज, तो 2-4 दिन तो मेरी काफ़ी तबीयत नासाज सी। डॉक्टर मैंने बड़ी सख्ती ने मना किया कि तकरीर नहीं करनी, तो मैं डॉक्टरों को कहना उन्होंने कि मेरी तो दवाई हजूर का जिक्र है, कितना भी बीमार हो हजूर का जिक्र कर मैं अलहमदुल्ला ठीक हो जाना। तो दुआ करो अल्लाह करीम फजल करें मेरे पाक दे सदका। काफ़ी सारा हार्ट प्रॉब्लम है, बहरहाल कोशिश करूँगा आप बाप दे ज़ौक दी इंशाल्लाह गुफ्तगु हो जाए। अज का उनवान है हजूर सैयद कायनात राहत कलब मुस्तफ़ा नूरुद्दीन मुस्तफ़ा शहजादी कौनैन मखदूमा कायनात मखदूमा उम्मत हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह तआला अलैहा व रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दी सीरत तैयबा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस उनवान ते मैं आप बाब दे नाल कोशिश करांगा सारे हासिल गुफ्तगू हो जाए। कुरान मजीद फुरकान हमीद की मरूफ सूरह मुबारक सूरतुल कौसर की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया। अल्फाज लिहाज नाल कुरान मजीद की सब तो छोटी सूरत, अजमत लिहाज नाल कुरान मजीद की सब तो बड़ी सूरत। इस आयत मुबारक अज़ीमा के अंदर मुफस्सिरीन ने एक बड़ा मारूफ वाक्य लिखे कि नबी करीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ने 4 बेटियां और 3 बेटे अता फरमाए। हजूर दियां बेटियां तो जवान हुई मगर नबी पाक के बेटे बचपन च भी साल फरमा गए। नबी करीम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत इब्राहिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दा इंतकाल होया। बाद रवायात के मुताबिक हजूर के बेटे हजरत कासिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दे इंतकाल के बाद वाक्या पेश आया कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के बेटे का इंतकाल होया। कुफार ने एक मीटिंग बुला ली, तो मीटिंग के अंदर कुफार का सरदार जिसका नाम है आस बिन वाइल उठ के कहने लगा कि खबरदार आज तो बाद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर ना मारे ना उन्होंने को तबलीग का रास्ता रोके। कुफार ने आख्या कि क्या तो मुहम्मद का कलिमा पढ़ लिया? कहने लगा कलिमा नहीं पढ़िया, वजह यह भी कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुत्र कोई नहीं, उन्होंने बेटे विसाल कर गए और जिदी औलाद नौरीना ना हो जिदे पुत्र ना होवन उसके बाद उसका जिक्र मिट जाता है, उसका जिक्र कौन करेगा? तो मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद दिन बर्दाश्त कर लो उन्होंने विसाले पाक तो बाद माज़ल्ला किसी ने उन्होंने नाम नहीं लेना, ना उन्होंने को जिक्र करेगा, ना उन्होंने पुत्र है। नस्ल पुत्रों तो जारी होंदिया ने, ना उन्होंने बाद उन्होंने नस्ल जारी रहनी है, ना जिक्र जारी रहना है। और तीसरा जुमला जो आस बिन वाइल के लबा चो निकलिया, कह लगा मुहम्मद माज़ल्ला अबतर हो गए ने, साडे पंजाब दे अंदर किसी का पुत्र ना हो या अल्लाह ना करे बेटी होके मर जावा तो लोग कहते फुला बंदा औतर हो गया। पंजाबी का लफ्ज औतर अरबी का लफ्ज अबतर इधर काफी आस बिन वाइल के लबा चुकी बात निकली, इधर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समाध तक पहुंची। हजूर नु एक पुत्र दे जावन का गम ते दूसरा शरीकां दे मेहने गम हो गया दुगना। रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अखां चथरू ते रो के मेरे नबी आसमान वल वेख्या ते लालियां दे नौजवानों महबूब ते रोंदे नहीं ना वेखे जांदे ते महबूब एडा लाडला होवे जिहदे सिर ते रब ने लौ लाख दा ताज पाया होवे ते जिहदे दम बदले रब ने पूरी कायनात बनाई होवे। जदों रो के सरकार ने आसमान वल वेख्या उस वेले अल्लाह ने अपने महबूब को तसली दी थी, अपने महबूब से सूरतुल कौसर नाजिल फरमा दी थी। पढ़ो कुरान भाई। थोड़ा दिन पहले मैं अल्लाह ली आया था तो इतनी सुभान अल्लाह दी थी कि मेरा वाह-वाह गुजारा हो गया। आज भी कोशिश करो कि मेरा 2-4 दिन गुजारा हो जाए। नहीं भाई रोंद नहीं मारना, मैं पता है तुम बड़ी देर से बैठे हो मगर अजे एडा भी कोई खास टाइम नहीं होया। कल जो शबे बरात गुजरी है तो फजीलतुल उलमा कुल कल सुनी होगी रात जागन की।
मियाँ साहब ने फरमाया ना कि रात पवे तो बेदर्दा नूं नींद प्यारी आवे, दर्दमंदा नूं याद सजन दी सुतिया आन जगाओ है। तो कल तुसा यकीनन जगराते दीआं सिफतां उलमा कोल सुनियां होणगियां कि जगराते दी की शान है। तो हुण इंज दी भला जाके सुभान अल्लाह बोलू कि मदीने ते अक्का आवाज चली जावे, हाथ चुकोगे मेरी तसली हो जाएगी। अपना भी नाल दा भी हाथ चुकना है ते अपना भी ते जोर ना बोलना सुभान अल्लाह। या अल्लाह जेड़ा सारे तो उच्चा बोले इस साल अपनी अम्मी नाल हज करके आवे। बेशक कोरोना वायरस आ गया पर या अल्लाह वो अपने अबू नाल रमजान शरीफ च उमरा करके आवे जेड़ा इस तो उच्चा बोले सुभान अल्लाह। ते तेरा की जांदा जेड़ा इस तो उच्चा बोले अज जाग ते महफले च हजूर दा दीदार नसीब फरमा। माशाल्लाह हुण काम इत्थे की रख्या जे भाई आके मैं तुहाड़े नाल डायरेक्ट तकरीर अलहमदुलिल्लाह मैं दाएं पर तुहानूं बिल्कुल नहीं लैके जाना, मैं अपना उनवान मुफस्सल गुफ्तगू इंशाअल्लाह अर्ज करनी है। अल्लाह ने रिजा फरमाया इन्ना अतैनाकल कौसर, परवरदिगार ने फरमाया कमली वाले आओ की होया जे असा पुत्र लै लिया है, असा कौसर अदा कर दिता है। अर्दी की दिया ला कौसर पुत्रा दा ने मुल बदल किवें हो गया, अर्दी की दिया ला का फिर बिना मार देने मोहम्मद बाद उहदा जिक्र किसे नहीं करना। अल्लाह ने फरमाया कमली वाले आ की होया जे पुत्र कोई नहीं सुनिया, जे मैं जिक्र ना टुरन देवा पुत्रा वालियां दे ना टुरन देवा, जे मैं चावा बगैर पुत्रा दे जिक्र टोर लवा। अर्दी की दिया ला मेरा पुत्र कोई नहीं मेरे बाद मेरे जिक्र कौन करेगा। अल्लाह फरमा इन्ना आतैना कल कौसर, फरमाया माजा देना ना वाले की होया जे पुत्र कोई नहीं सुनिया तेरा साडा वादा रिया, जग भी जिक्र तेरे करेगा रब भी जिक्र तेरे ही करे। कहंदा तेरा जिक्र कौन करेगा जे गली गली तेरे मिलाद ना करा देवा ते मोहम्मद दा रब कौन आखेगा। पढ़ा कुरान नहीं बोलते तुसी सुभान अल्लाह। अल्लाह ने फरमा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी, बेशक अल्लाह ते ओदे फरिश्ते नबी ते दुरूद भेजदे ने। अल्लाह ने ए नहीं आख्या इन्नर रऊफ व मलाइकतहु इन्नर रहीम व मलाइकतहु इन्नर रहमान व मलाइकतहु, हेन ओ भी अल्लाह दे ना, पर नहीं अल्लाह ने फरमा इन्नल्लाह व मलाइकतहु, अल्लाह ते ओदे फरिश्ते नबी ते दुरूद भेजदे ने। ते ए नहीं आख्या मुहम्मद ते दुरूद भेजदे ने, ए भी नहीं आख्या अहमद ते दुरूद भेजदे ने। फरमाया अल्लाह ते ओदे फरिश्ते नबी ते दुरूद भेजदे ने। अर्द कीती या अल्लाह अपनी वारी आई ते अपना जाती ना, जदू कमली वाले दी वारी आई ते सिफाती ना, नबी फरमाया वजह की है। अल्लाह फरमाया कमली वाले जे मैं आखे ना मुहम्मद ते दुरूद भेजदे ने अहमद ते दुरूद भेजदे ने, ते लोगां नूं भुलेखा पैना सी ओरे अल्लाह मुहम्मद दा उदू जिक्र करन लगा जदू मान ना मुहम्मद रखिया सी। या अल्लाह फिर कदू दा कर रहे हैं। अल्लाह ने रिजा फरमाया इल्लल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, फरमाया अल्लाह दे फरिश्ते नबी ते दुरूद भेजदे ने। फरमाया सुने आप दसना जाना जदों दा मैं अल्लाह वां जदों दा तू नबी है, जदों तक मैं अल्लाह वां जदों तक तू नबी है उदों तो लैके उदों तक मैं तेरा ही जिक्र पिया करना। तेरे जिक्र कौन बंद करे जदों अल्लाह ते उहदे फरिश्ते तेरा दुरूद भेजदे ने। आदम अलैहि सलाम नूं फरिश्तियां ने सजदा कीता ते लोग समझे खुदे बड़ी फजीलत है, फरमाया आदम नूं ते सजदा कीता एक बारी पर इत्थे जदों दे बने ने उदों तो लैके जदों तक रहणगे उदों तक मुहम्मद ते दुरूद ही भेजे जा रहे ने। तेरे जिक्र दी फजीलत तो सदके जा वरफाना लक जिक्र का है साया तुझ पर, जिक्र ऊंचा है तेरा बोल है बाला तेरा। ना मारिया कि मुहम्मद दे बाद उदी नस्ल जारी नहीं रहेगी क्योंकि नस्लां पुत्रां तो जारी होंदियां ने। कबली वाले रो के अर्ज कीती मेरा जिक्र ते जारी रहेगा पर नस्लां ते पुत्रां तो जारी होंदियां ने, ते मेरा पुत्र कोई नहीं ते मेरी नस्ल किवें जारी होवेगी। अल्लाह ने रिजा फरमाया कबली वाले की होया जे पुत्र कोई नहीं
जे मैं ना चावा मैं पुत्रा वालिया दिया नस्लां नूं टुरन देवां जे मैं चावा बगैर पुत्रा ते नस्लां टोर लवां अर्ज कीती अल्लाह नस्लां पुत्रा तों टुरदियां ने मेरा पुत्र ही कोई नहीं। अल्लाह ने फरमाया इन्ना आतैना कल कौसर फरमाया कमली वाले आओ तेरी नस्ल में अली दे सुलभ च रख दिती है सोने पिंड पिंड सैयद होणगे हर शहर च सैयद होणगे हर मुल्क च सैयद होणगे कयामत तक सैयदा नूं वेख के जमाना आखेगा इस सैयद औलाद अली दी ने आल नबी दी तजर्बा ठीक है सियाने कहें जिदा खाइए जिदी अम्मी ने दसिया ना तू तो पुत्रा पलिया ही सारी जिंदगी मुहम्मद दे लंगर ते उस सुननी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह तुहानू लंबी चौड़ी बहस से चनी उलझाना मैं तुहानू जल्दी जल्दी सैयद हज़ारा पाक दे दरवाजे तक लेके आना है। अल्लाह ने फरमा सोनिया कयामत तक सैयदन वेख के दुनिया आखेगी कि औलाद ते अली दीने पर आल मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमा देने आल नबी औलाद अली दी सूरत शकल उना दी नाम लिया लख पाप नी रहंदे ते मैले अंदर दी जांदी बस नाम लिया ए नाम लिया लख पाप नी रहंदे ते मैले अंदर दी जांदी इतने बड़े इत्तेमा जो हो सकता है कोई उठ के आखे नौजवान पढ़े लिखे के आसी साहिब नस्लां ते पुत्रां तों जारी होंदियां ने भाई इसे वास्ते लोग रब तो पुत्र मांगदे ने ना मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने सिख पुत्रां दी डाढ़ी हुंदी आखन लोग सियाने मेवा नबियां भी मंगिया कर कर उजर बहाने किधरे इब्राहिम अलैह सलाम दुआवां पे करदे रब्बी हबली मिन सालिहीन पुत्र दे किधरे ज़करिया अलैह सलाम कह रहे रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउ दुआ पुत्र दे मेवा नबियां भी मंगिया लोग पुत्र क्यों मांगते हैं इस वास्ते कि नस्लां पुत्रां तों जारी होंदियां ने बेटी दी औलाद नस्ल नहीं आउंदी बेटे दी औलाद नस्ल होंदी है दोतरे नस्ल नहीं होंदे पोतरे नस्ल होंदे ने क्योंकि बेटी दी औलाद अपने बाप दी नस्ल होंदी है नस्लां पुत्रां तों जारी होंदियां हो सकदा कोई सवाल करे कि आसी साहब आ जिहड़े सैयद ने इत्ते नबी दी बेटी दी औलाद ने इह तां मौला अली दी नस्ल ने फिर इन्हां नूं असीं नस्ले रसूल क्यों कहिंदे आ क्योंकि ते नबी दी बेटी दी औलाद ने अगर कहना चाहे इन्हां नूं नस्ले अली कहो ना ਉਹ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜਾ ਉਮਵੀ ਖਲੀਫਾ ਮਨਸੂਰ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਬਾਕਰ رضی اللہ تعالی عنہ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੈਯਦ ਨਬੀ ਦੀ ਨਸਲ ਕਿਉਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਨਸਲ ਹੋ ਇਮਾਮ ਬਾਕਰ رضی اللہ تعالی عنہ ਨੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਸੁਣ ਖਲੀਫਾ ਜੇ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਇਨਾ ਆਤੈਨਾ ਕਲ ਕੌਸਰ ਪੜਾ ਤੇ ਉਹ ਆਇਤ ਵੀ ਦੱਸਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਤੇ ਨਸਲਾ ਜੇ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਚੋਂ ਅਬਨਾ ਅਨਾ ਵ ਅਬਨਾ ਅਕਮ ਆਇਤ ਮੁਬਾਹਲਾ ਪੜਾ ਉਹ ਆਇਤ ਵੀ ਦੱਸਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੀ ਨਸਲਾ ਪਰ ਆ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਚ ਇੱਕ ਲੁਤਫ ਵਾਲੀ ਆਇਤ ਸੁਣਾਵਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਇਮਾਮ ਬਾਕਰ رضی اللہ تعالی عنہ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪੋਤਰੇ ਨੇ ਇੱਕ ਆਇਤ ਪੜੀ ਜੇ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਪੜਾਉਂ ਯਾਰ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ
अजे ते मैं अपने अनुमान वाल आए नहीं, अजे ते मैं सिर्फ इन्ना ते इन्ना कलकौसर दी मुख्तसर जी तफसीर अर्ज कर रहा ते तफसील अर्ज कर रहा, वरना इहदे ते मैं गुफ्तगू करां ते बेशुमार बेशुमार मौजू इन्ना ते इन्ना कलकौसर च निकलदे। मैं अपने अनुमान दे मुताबिक दो चार बात अर्ज करनी आ। आपने रिजा फरमान ला कहंदा वा मिन जरूरियतिहि हजरत इब्राहिम नु आदम दी नस्ल च पैदा फरमाया, हजरत इसहाक नु आदम दी नस्ल च पैदा फरमाया, हजरत यकूब ते यूसुफ ने आदम दी नस्ल च पैदा फरमाया। आदम दी नस्ल दा जिक्र करदे आ करदे आ अल्लाह ने फरमाया वा ज़करिया वा यहया वा ईसा वा इलियास कुल्लु मिन सालिहीन। परवरदिगार ने फरमाया ज़करिया ते यहया नु ईसा ते इलियास ने आदम दी नस्ल च पैदा कीता। अर्ज कीती या अल्लाह सारे नबी ते आदम दी नस्ल ने, ईसा किवें आदम दी नस्ल ने? ईसा दा ते बाप ही कोई नहीं, आदम सारिआं दे दादा ते बाबा लगदे ने, ईसा दे ते नाना लगदे ने। अल्लाह ने फरमाया सारे नबी बाप वाले आदम दी नस्ल ने, ईसा अपनी माँ मरियम वाले आदम दी नस्ल है। इमाम पाके ने फरमाया खलीफा जे मरियम दा पुत्र ईसा अपने नाने दी नस्ल हो सकदा है, फिर फातिमा दा हुसैन भी नाने दी नस्ल हो सकदा। कमली वाले दी नसल फातिमा बेटी तो जारी हो गई है, वो इक्को ही कायनात च बेटी है जिदे तो बाप दी नसल जारी हो गई है। गुस्ताख ने बे नस्ले ना जावां ते इन्हां नूं अबतर करके ना मारा ते मैनूं मुहम्मद दा रब कौन आखेगा। यजीद दे 18 पुत्र सन, यजीद के 18 पुत्र सन, पर अज यजीद की औलाद ते किधरे नजर नहीं आती। हुसैन दा ते करबला चो इक्को ही ज़ैनुल आबिदीन बच के आया सी, ते है ना हर पासे सैयदां दी बहार। ए इन्ना आते इन्ना कल कौसर दे वादे पूरे हो गए, वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल औलाद दे वादे पूरे हो रहे। अल्लाह ने फरमा सोनिया तेरी नस्ल असी बेटी चो जारी कर लवांगे। उस बेटी दा जिक्र करन लगा, अम्मा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमा दिया अल्लाह मैंने चार बेटियां तीन बेटे अता फरमा दिए, दो बेटे क्योंकि तीसरा बेटा हजूर दा हजरत इब्राहिम हजरत मारिया कितिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दे बतने अतहर च पैदा होए। अम्मा खदीजा फरमा दिया जब फातिमा मेरे शिकम में आई तो 9 महीने मैंने अपने वजूद चो मुश्क ते अंबर दियां खुशबू आंदियां रही। ताइयों ते जदों सैयद ज़ारा पाक दुनिया ते तशरीफ लैके आईआं ते नबी पाक ने बेटी नूं गोदी च बिठा के ना ते बेटी दीआं ज़ुल्फ़ां नूं सूंघना, किसे अर्ज कीती या रसूल अल्लाह लोग औलाद नूं चुम्मदे ने तुसीं सूंघदे हो। फरमाया मेरी बेटी दा नाम ज़हरा है, ज़हरा जन्नत दे फुल्लां दी कली नूं किया जांदा है। मैं फातिमा नूं सूंघना मुहम्मद नूं जन्नत दी खुशबू आंदी है। मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने सुखन वरां दे भाई सुखन वरांदे सुखन वरांदे ए सुखन वरांदे सुखन मुहम्मद देन गवाही हालों जिस पल्ले फुल
बदे होन खुशबू आवे रुमालों जेडे कपड़े ते रुमाल दे अंदर फुल बदे होन ओ कपड़े चो भी फुलां दी खुशबू आंदी है ते जेडी मां विच जन्नत दी कली वसदी होवे ओ मां नु क्यों ना अपने आप चो खुशबू आवे एक गल इत्थे खत्म नहीं होगी ऐवें नहीं मेरे नबी ने फरमाया अल फातिमा तो बिदअतु मिन्नी फरमाया फातिमा टुकड़ा ही मुहम्मद दा है फातिमा टुकड़ा ही मुहम्मद दा है बाबा आ गया मेरे नबी दी बारगाह च ते अर्ज करदा सवेरे मेरी बेटी दी शादी है ते को तोहफा दियो नबी करीम ने फरमाया बाबा ओ खजूर दी टहनी ते इक शीशी लेके आ बाबा खजूर दी टहनी ते शीशी लेके आया टहनी दे नाल पसीना मुबारक दा कतरा अपने बाजू मुबारक तो साफ करके मेरे नबी ने शीशी च डाल दिता फरमाया जा बाबा तोहफा बेटी वास्ते लै जा जदों बेटी दुल्हन बन के उहनूं खुशबू ना लगावीं अज मुहम्मद दा पसीना लगा दे हदीसे पाक च आउंदा बाबे दी बेटी दुल्हन बन गई उहने नबी दा पसीना लगाया ओदा दमा दूला बनया उन्हों नबी दा पसीना लगा दिता हदीसे पाक च आउंदा है लोग उन्हां दे घर वल इशारा करके कहंदे ने ए बैतुल मुतय्यबीन ए खुशबुआं वालियां दा घर है उलमा फरमांदे ने उस दुल्हन ते दुल्हे जो नबी दी खुशबू नहीं आउंदी अगू जड़ी औलाद जमदी रही ओदे विचों ही मुहम्मद दी खुशबू आउंदी حضرت امام قسطلانی رحمت اللہ علیہ میرے نبی تو 850 سال بعد پیدا ہوئے کتنے 850 سال بعد آپ فرما دے رہے جدو میں وڈیرا ہو گیا یعنی نبی پاک تو 900 سال بعد آپ فرما دے رہے میں اس دلہن دی اولاد تے نسل چو بچے ویکھے انہاں چو اجے بھی حضور دی خوشبو آندی سی ਮੇਰੀ ਮਿਲਤ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨੋ ਜਿਹੜੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਇੱਕ ਪਸੀਨੇ ਦਾ ਕਤਰਾ ਮੁਬਾਰਕ ਭੇਜ ਦੇਵੇ ਹਜ਼ਾਰ ਸਾਲ ਤੱਕ ਉਹਦੀ ਨਸਲ ਚ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਵੇ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੋਵੇ ਟੁਕੜਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਉਸ ਜ਼ਹਰਾ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਖੁਸ਼ਬੂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਆਂਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਟੁਕੜਾ ਹੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦਾ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਅੰਮਾ ਖਦੀਜਾ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਚੋਂ ਮੁਸ਼ਕ ਤੇ ਅੰਬਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ਬੂਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਜਦੋਂ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆਈਆਂ ਨਾ ਤੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਖਬਰ ਮਿਲੀ ਕਿ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਚੌਥੀ ਬੇਟੀ عطا ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਚਾਰ ਬੇਟੀਆਂ ਆ ਜਾਣਾਂ ਤੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਫਿਰ ਬੇਟੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਬੇਟੀ ਦੇ ਆਵਾਂ ਤੇ ਅਫਸੋਸ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆ ਤੂੰ ਤਾਂ ਉਸ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਜਿਸ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਚੌਥੀ ਬੇਟੀ ਫਾਤਿਮਾ ਹੈ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਲੋਕ ਅਫਸੋਸ ਕਰਨ ਆਉਂਦੇ ਇੱਥੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ सरकार खरामा खरामा आए ना ते आके फरमाया ले आ खदीजा मेरा टुकड़ा मेरी गोदी च दे दे अम्मा खदीजा तुल कुबरा ने जदों ज़ारा नु उठा के बाबल दी गोदी च रखिया ना ते मेरे आका ने बेटी दा मत्था चुमया ओ यार जड़ी मक्के ते मदीने दी मिट्टी नबी दे कदम चुमे ओ मिट्टी दी ते रब कुरान च कसमा चुके ते जिदा मत्था ही मुहम्मद आप चुमे जिदा मत्था ही कमली वाला चुमे कौन है दे वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी दा नाम फातिमा रखिया ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਫਾਤਿਮਾ ਨਾਮ ਕਿਉਂ ਰੱਖਿਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਾਤਿਮਾ ਫਤਮੁਨ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਫਤਮੁਨ ਦਾ ਮਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਇਹ ਆਪ ਵੀ ਦੋਜ਼ਖ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ ਉਹ ਵੀ ਦੋਜ਼ਖ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲਾਂ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਦਾ ਸ਼ਾਇਰ ਰਸੂਲ ਆਸ਼ਿਕ ਰਸੂਲ ਸ਼ਾਇਰ ਆਲੇ ਸੁਨਨਤ ਸ਼ਾਇਰ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਰਸੂਲ ਸਹੀ ਸਰਦਾਰ ਹੁਸੈਨ ਸਰਦਾਰ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਲੈ ਚੱਲਾਂ ਸਹੀ ਸਰਦਾਰ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵੇਖੀਆਂ ਨਾ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦੀਆਂ ਅਦਮਤਾਂ ਪੜਾਂ ਜੇ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮੈਂ ਗਾਹ ਕੀ ਨਹੀਂ ਸੌਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆਂ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਚ ਰੱਖਿਆ ਸੁੱਚਾ ਉਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਰਹਿਮਤੁਲ੍ਲਾਹ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਹੱਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਸੋ ਕੱਢਣਾ ਬੰਜਾਰੇ ਇੱਕ ਬੰਜਾਰੇ ਮੋਤੀ ਵੇਚਣ ਇੱਕ ਮਨ ਕੇ ਕੱਜ ਕਾਲੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਚ ਸਾਈਆਂ ਸੌਦਾ ਹੀ ਰੱਖਿਆ ਇਸ਼ਕੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਲੈ ਲੋਗੇ ਤੇ ਬੋਲੀਏ ਨਾ ਲੋਗੇ ਕਿਧਰੇ ਹੋਰ ਜਾ ਕੇ ਦੇ ਆਵਾਂਗਾ ਗਾਹਕ ਵੀ ਬੜੇ ਨੇ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਾਈਂ ਸਰਦਾਰ ਪੁਕਾਰ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਲੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਚੈਨ ਤੇ ਕਰਾਰ ਫਾਤਿਮਾ ਦਿਲੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਚੈਨ ਤੇ
करार फातिमा मौला अली दे करदा सिंघार फातिमा और बेटे शहीद बाप नबी ओ जन्नत दी हुकमरान ते सालार फातिमा ओ जन्नत दी हुकमरान ते सालार फातिमा साई सरदार ला तेरी कबर मुनवर करे कदा सरदार जो भी मगे नहीं तेरे फातिमा तू मगे के मुख्तार कुल दी बेटी है मुख्तार फातिमा ए मुख्तार फातिमा दिले मुस्तफा दचैन दे करावार फातिमा ए ओ नबी दी बेटी जारा है मेरे सियालकोट दा कलंदर लाहौर दा दरवेश मुसफरे पाकिस्तान अल्लामा इकबाल ने फरमाया ए नबी दी बेटी दारा हो जिन्नी तेरी शान ते अदमत है जे नबी दी शरीयत दियां बेड़ियां मेरे पैरां च नहीं हुंदियां लोकी काबे दा तवाफ करदे ने मैं तेरी कबर दा तवाफ करया करना इजाजत नहीं देंगे कि शरीयत या बेड़ियां मेरे पैरों च ना होमन मैं तेरी कब्र पर दफ्तरवाब मौला ना रूम रहमतुल्लाह ने फरमाते लिखते ना मामा आयशा सिद्दीका ते सैयदा ज़ारा पाक दोवे मां ते बेटी इकट्ठियां बैठी ने हालांकि उलमा बैठे ने पूछ लो उम्र ए जामा आयशा सिद्दीका तकरीबन 2.5 साल छोटियां सन सैयदा फातिमा तुज़हरा पर उमरां वड्डियां नहीं होंदियां रिश्ते वड्डे होंदे आशा सिद्दीका हिन सोतेली पर हिन ते मुहाना ते चौधरी दी बेटी होवे नो नाज हुंदा मैं चौधरी दी बेटी हां ते जड़ी होवे मोहम्मद दी बेटी एमे बैठा बैठा नाज आया ते हजरत सैयदा फातिमा तुज़हरा कह लगी अम्मा जी तुसी किसे भी मर्तबे ते पहुंच जाओ कदे मेरा मुकाबला नहीं कर सकदियां अम्मा आशा फरमा लगी बेटी ज़हरा क्यों फरमादियां वेखो ना फिर भी तुसी किसे मुकाम ते भी पहुंच जाओ तुसी मुरीद दी बेटी मैं पीर दी बेटी गुलाम दी बेटी मैं आका दी तुसी मुक्तदी दी मैं इमामुल अंबिया दी तुसी अबू बकर सिद्दीक दी बेटी मैं मोहम्मद रसूल दी बेटी अम्माशा भी बड़ियां फकीहा सन आ फरमा लगियां फातिमा तेरा मेरा खा दा मुकाबला तू पीर दी मैं मुरीद दी तू आका दी मैं गुलाम दी तू इमामुल अंबिया दी मैं मुक्तदी दी तू मोहम्मद दी मैं सिद्दीक दी बेटी मेरा तेरा ते मुकाबला कोई नहीं पर ए ते दुनिया दीयां गल्लां ने ना ਪਰ ਹਸ਼ਰ ਦੇ ਦਿਹਾੜੇ ਲੱਗ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਜਦੋਂ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਅਲੀ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਨਬੀ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੂੰ ਜੰਨਤ ਚ ਅਲੀ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਨਾਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅਮਾ ਆਸ਼ਾ ਦਾ ਜਵਾਬ ਸੁਣ ਕੇ ਸੈਯਦਾ ਜ਼ਾਰਾ ਪਾਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਜੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਅਮਾ ਆਸ਼ਾ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਫਾਤਿਮਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਈ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆ ਕੇ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਸਿਰ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਜਮਕੇ ਪਰਮਾਨ ਲਗੀਆਂ ਜ਼ਾਰਾ ਇਤੇ ਗੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਤੇਰਾ ਮੁਕਾਮ ਹੈ ਮੈਂ ਆਸ਼ਾ ਵੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਆਸ਼ਾ ਨਾ ਬਣਾ ਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਦੇ ਸਿਰ ਦਾ ਵਾਲ ਬਣਾ ਦੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਦੀ ਰੂਹ ਆਖੇ ਫਾਤਿਮਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਕਬਰ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਾਂ ਇੱਥੇ ਅੰਮਾ ਆਸ਼ਾ ਫਰਮਾਦੀਆਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਸਿਰ ਦਾ ਵਾਲ ਹੀ ਹੋ ਜਾਵਾਂ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਆਈ ਮੇਰੀ ਮਿਲਤ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨੋ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਵਿਹੜਿਆਂ 'ਚ ਵੀ ਜਾਤੀ ਮਾਰਿਓ ਤੇ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣਾ ਦੇਵਾਂ ਉਸ ਬੇਟੀ ਦੀ ਕਿੱਡੀ ਹਸੀਨੀ ਤਰਬੀਅਤ ਹੋਵੇਗੀ ਉਹ ਜਿਹਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਮੁਹੰਮਦ ਵਰਗੇ ਬਾਪ ਤੇ ਖਦੀਜਾ ਵਰਗੀ ਮਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੋਵੇ
बचपन सैयदा ज़ारा पाक दा मां दी गोदी च पियां पलदियां ने ते मोहल्ले च शादी आ गई। कुरैश दियां औरतां अम्मा खदीजा नूं आके कह लगियां कि सवेरे साडी बेटी दी शादी है ते अपनी बेटी नूं लैके आया जे। आ तुसां कदे गौर कीता होवे कि शादी दा कार्ड आवे ना ते वड्डियां नूं चाह थोड़े हुंदे ने ते बच्चियां नूं चाह ज़्यादा हुंदे ने। शादी का दिहाड़ा आया तो सैयदा ज़ारा पाक आके माँ की गोदी च बैठियां अर्ज की, अम्मी असा शादी तो नहीं जाना। अम्मा खदीजा फरमा बेटी असा नहीं जाना। अम्मी क्यों नहीं जाना? हुन माँ ने जो जवाब दिता सुन लिया जी, ओ खदीजा जी कदे मक्के की मलका आती सी, नबी पाक ना शादी तो पहले दौलत इतनी सी कि सीरत निगार लिखते हैं कि मक्के दे सारे अमीरां दी दौलत एक पलड़े च रखी, अम्मा खदीजा दी कल्ली दी दौलत एक पलड़े च रखी ते आप दी कल्ली दी दौलत सब तो ज्यादा सी। पर जिस दिन हुई ना मेरे नबी नाल शादी ते शादी दी पहली रात अम्मा खदीजा ने जिंदगी दी सारी दौलत नबी पाक दे कदमां च रख दी। सीरत निगार लिखते हैं कि सोने का इतना उच्चा ढेर सी, उस ढेर दे एक तरफ नबी पाक बैठे ने ते एक तरफ अम्मा खदीजा बैठियां ते अम्मा खदीजा फरमा दिया मेरे ते नबी दे दरमियान सोने दा इतना उच्चा ढेर है कि मैनूं हुजूर नजर ही नहीं आ रहे। अधी रात वेले अम्मा खदीजा ने दौलत नबी दे कदमां च रखी, नाली अर्द कर दिया ने आए सब कुछ यार ए हवाले आए तेरे आए आए जिंदड़ी जान भी तेरी मेरा प्यार हुन मालिक तू हो रहे कावा नहीं मेरी। अधी रात वेले अम्मा खदीजा ने दौलत नबी दे कदमा च रखी, कमली वाले आओ न तेरिया मीरियां तू सद के जावा। नबी करीम ने सवेर दा सूरज तलू नहीं आन दिता, सारी दौलत मक्के दे गरीबां च वंड दिती। अम्मा खदीजा ने यह भी नहीं आखिया वे सोनिया मैं कमादिया जिंदगी लगाई है, तू ते बंटदिया रात भी नहीं लगाई, सारी दौलत मेरे नबी ने गरीबा च वंड दीती। अज घर च फकीरी आ गई, बेटी ने पूछया अम्मी असी शादी ते नहीं जाना। अम्मा खदीजा ने फरमाया बेटी ऐसा नहीं जाना। अम्मी क्यों नहीं जाना? फरमाया मैं कदे मलका रही हूं, अज जे मैं तेनू नाल लै गई इन्हों शरीकों दिया बीबिया ने मैंने मारने ने। खदीजा दी बेटी आई है उन्हें नवा जोड़ा भी नहीं पहने आओ, उन्हें जेवर भी नहीं पहने आओ, बेटी ऐसा नहीं जाना। उस वेले बेटी ने जेड़ा जवाब दिता, कायनात दी हर बेटी दे मथे दा झूमर बन गया। अर्द कर दिया ने अम्मी आओ शादी ते चलने आओ, असा दुनिया दा जेवर की करना है। अबू ते फरमा दे ने मोमी दी बेटी दा हया ही उहदा जेवर हुंदा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे ज़ेवर की करना है। अबू ते फरमाते ने मोमिन दी बेटी दा हया ही उहदा ज़ेवर होंदा है। ये उन्हें सुभान अल्लाह कहनी है जिहड़ा हया वाला है। आ, आ, मैं हया दी लगा गल करन क्योंकि ज़हरा दा जिक्र करिए ते हया दा ना करिए तरबियत करदे आ फेसबुक ते गाने सुने इंडिया दे, उस मां दा पुत्र वड्डा होके वली बन सकदा? अज जिहड़े चिट्टियां दाड़ियां वाले बाबे बैठे इन्हां नूं पुछो जिहड़ा मेरे ते तुहाडे तो पहला जमाना हुंदा सी ना अगला जमाना, ओह जिहड़ी मां कुंड कढ़दी सी, ओह जिहड़ी कुंड वाली मां हुंदी सी, ओह जिहड़ी खद्दर दी चादर लै के तहज्जुद दी नमाज पढ़दी हुंदी सी ते तहज्जुद पढ़ के फजर तो पहले पहले ओह मां नाले लस्सी रिड़क लैंदी सी, नाले पुत्तर नूं दुद्ध पिला लैंदी सी, नाले हजार बारी मुहम्मद ते दरूद पढ़दी सी, पुत्र वड्डा होके बाबा फरीद बनदा हुंदा सी। ओ जदों दी ओ खद्दर दी चादर वाली मां टुर गई है ना, पुत्र डकैत पैदा हो गए। मिंबरे रसूल ते बैठा अज भी कदे ओ खद्दर दी चादर ते कुंड वाली मां वापस आ जाए ना, बाबा फरीद ते दूजा नहीं आना, कोई गुलाम फरीद ते आवे ही आवे।
पर कदे वह हयावा वाली मां ते वापस आ जाए, वह परदे ते कुंड वाली मां वापस आ जाए। इस घर को आग लग गई, घर के चराग से बेटियां दे सिरा तो चादर उतर गई, पुत्रां दी अखियां चो हया मुक गई। याद रखिएगा, हया सिर्फ बेटी दा नहीं पुत्र दा भी जेवर है। मेरे नबी ने फरमाया अल हया शुबतु मिन अल ईमान, फरमाया हया ईमान दा हिस्सा है। अपने घर च हया ते पर्दे दा इहतमाम करो। बेटियां दे सिरां ते चादरां दे ओ जे चांदे हो अगलियां नस्लां वापरदा हो जावां ते अगलियां नस्लां सुधर जावां ते अज बेटी दे सिर ते पर्दा दे लो। याद है ना कि मेरे नबी दी बारगाह विच हातम ताई दी बेटी कैदन बन के आई ते उहदे सिर ते दुपट्टा नहीं। मेरे नबी ने जल्दी जल्दी उहदे सिर ते अपनी कमली मुबारक रख दित्ती ते किसे आख्या कमली वालिया एक काफिर दी धी है। मेरे नबी दी अखां च अथरू आए ते रो के फरमाया है ते धी ना। जब कभी गैरत इंसानी का सवाल आता है, जब कभी गैरत इंसानी का सवाल आता है, फातिमा जहरा तेरे पर्दे का ख्याल आता है। जिदे सिर दा वाल कदे आसमान नहीं वेख्या ते पैर दी तली कदे जमीन नहीं वेखी। मेरे नबी वाखिया ओ ओ जिब्रील दरवाजे दे ओले खड़े, फरमाया जिब्रील अंदर आ जा। अर्ज कीती सोनिया वेड़े च तेरी बेटी जहरा बैठी है। फरमा तू इंसान नहीं, तू ते फरिश्ता है, तू ते आ जा। ते फरिश्ते ने ओले होके ना दीवार दे ते अर्ज कीती कमली वालिया फरिश्ता होना अपनी जगह पर, जहरा दा हया अपनी। जिहदे कोल खुदा दी रहमत दे फरिश्ते भी हया करन। अगर चाहते हो कि बेटी कल नस्ल चंगी पैदा करे तो फिर अज बेटी दे सिर ते पर्दा ते चादर दे दो। अज जड़ी इस्लामाबाद च बैठ के कहंदी है ना मेरा जिस्म मेरी मर्जी, उन प्यार ना कहना चाहना ऐ इस्लाम दी बेटी, ना जिस्म तेरा ते ना मर्जी तेरी। ओ माई बडेरी होंदी सी ना जिदा चरखा कतदियां टुट जांदा सी, ते माई ने गवांडन नु कहना नहीं बीबी ऐ मेरी बहन जरा दो चार दिन चरखा उधारा देवी, मैं पूनियां कतनियां ने। चरखा उधारा लेना ते पूनियां कत लेनियां पूरियां अपनियां, ते चरखा मुड़ मालकां दा। जिहड़ा रब ने तेनु जिस्म दा चरखा दिता है ना ये मालकां दा, ये तेनु दिता अमलां दीआं पूनियां कत्तण वास्ते, इहदे नाल पूनियां कत्त लै चरखा मुड़ मालकां वापस लैणा है। ना जिस्म तेरा ते ना मर्जी तेरी ये मालकां दा, उहना इंजी वापस लैणा जिवें दिता है। ना जिस्म तेरा ते ना मर्जी तेरी। तो इस्लाम दी बेटी अपने सिर ते पर्दा रख, हया तेरा जेवर है। मैं इस पैड़े पै गया ते सारी तकरीर इसे ते हो जानी, पर मैं मुड़ वापस आवां। ओ जंगे ओहद च पुत्र जवान शहीद हो गया, किसी ने मदीने जाके ते उम्मे खालिद उस नौजवान दी अम्मी नूं आख्या तेरा पुत्र शहीद हो गया। मां ने नकाब कीता ते मैदाने ओहद च आ गई, पुत्र दी लाश ते खलो के माई पे रोवे ते किसी आख्या वेखो ओ माई दा पुत्र मर गया ते माई नूं पर्दे दी पई होई है, ते माई लोगां वल वेख के इक ऐसा जवाब दिता रहिंदी दुनिया तक किताबां दी जीनत बन गया। उम्मे खालिद ओ माई बोल के कहन लगी लोगो मेरा पुत्र मरिया, मेरी हया ते नहीं मरी, मेरा पुत्र मरिया हया जे जूंदी है। पता लग्या चेहरे तो नकाब ते पर्दे उदों उठदे ने जदों हया मर जावे। मां ने दस्या पुत्र मरिया, हया ते नहीं मरिया। हया ते ईमान दा हिस्सा है, हया है ते ईमान है, ईमान है ते हया है। मैं उस बेटी दा जिक्र करन लगा जिहड़ी हया ते पर्दे दी वारसा है, जिन्हें कायनात दी हर बेटी दे हया ते पर्दा रख लिया। नौजवान सैयदा दारा पाक सारी सारी रात जागदियां ने, उस मां ते बाप ने कैसी तरबियत की है। इमामे हसन फरमांदे ने अपने बचपन च वेख्या सारी रात मेरी मां एक सजदे च गुजार देंदी है, जदू फजरी वेले दी अज़ान आउंदियां ने अर्ज करदियां रब्बा एडी छोटी जी रात बनाई आओ, अजे ते ज़ारा दे इक सजदा भी पूरा नहीं होया।
अर्ज कर दिए या लेके लंबी जी रात बना दे, मैं रज के तेरी इबादत कर लवाऊ। ते मदीने दिया औरतें आके कहंदियां ने सैयदा एडी लंबी रात इक सजदे च किवें गुजार लैंदियां हो, रात लंबी कदों है अजे ते वारी सुभान रब्बी अल आला पढ़िया है ते रात मुक गई। फरमांदियां मेरा जी करदा है आजा दुल्ला के अब तक इक रात बन जाए, मैं उस सारी रात को सजदे सी गुजार दे। कुछ गुजार करा ऐसी इबादत गुजार बैठी। एक दिन ना जिब्रील आयत मुबारक लेके आए, वा इमिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमुम मक़दिया। आयत पाक दा मफहूम ए सी कि कयामत नु सारे नु पुल से रात गुजरना पवेगा। जिब्रील ते आयत देख के टुट गए, पर मेरे नबी नु अपनी उम्मत दा काम लग गया कि गुनाहों दी पट्टा चुके मेरे गुलाम पुल से रात किवें गुजरनगे। दिने भी रोना ते रात भी मेरे नबी रोना। एक दिन सरकार दा रोंदे रोंदे मदीना दिल ना लगे, मेरे आका रोंदे रोंदे मस्जिद नबी चो निकले ते गली ते गली चो बाजार ते बाजार चो जंगल ते जंगल तो पहाड़ ते पहाड़ दी गार च जाके सजदे च सिर रखिया ते नबी पाक हजारों की तार रोने ते रब्बे हबली उम्मती दीयां दुआवां। इधर मदीना तैयबा एक दिन गुजरिया, दो दिन गुजरे, तीसरा दिन आ गया, नबी पाक किधरे नजर ही नहीं आ रहे। उस सहाबा जेडे एक घड़ी माही बाज नहीं सन गुजारदे, तीन दिन गुजर के हजूर किधरे नजर ही नहीं आ रहे। सहाबा मस्जिद नबी च बैठ के रो रहे थे, एक दूसरे ने पूछ दे हजूर किथे ने, किसी को खबर नहीं किस प्रकार किथे ने। कोई इस नुक्कर च बैठ के रो रहा तो कोई इस नुक्कर च बैठ के रोई जा रहा है। आरवे गड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमा देना है, तू बेली ते सब जग बेली, अनबेली भी बेली, सजना बाज मुहम्मद बख्शा ये सुनी पैली। सहाबा नबी पाक दी याद च रोई जा रहे। नौजवान हजरत अबू हुरैरा फरमाते ने मैनू ख्याल आया, मैं जाके अपने आका नु ढूंढ के लेके आवा। फरमाते ने मैं मस्जिद नबी चो रोंदा निकलिया, जंगल जाके आवाजा दे रे कमली वाले आओ, कमली वाले आओ, कमली वाले आओ। किधरों भी सरकार दी आवाज ना आई। हजरत अबू हुरैरा वेखे काजड़ी बकरियां पे चार दाए, ओदे करीब आके फरमान लगे आजड़िया किधरे मेरा नबी वेखे आई। अजड़ी कह लगा मैं की जाना तेरा नबी कौन है, दस तेरा नबी किवें दा है। फरमाओ दे वर्गा कोई होवे ते दसा एवें दा है, ओते आप ही अपने वर्गा है, ओते वर्गा दूजा रब ने बनाया कोई नहीं। अजड़ी कह लगा कुछ ते दस तेरा नबी किवें दा है। फरमाया तू मेरा महबूब निंठा, जिन्हों वेख के चन शर्मा वे, अद्धी राती दिन चढ़ जावे, जियो मुख तो निकाब हटावे, बिजली डरदी निशक न मारे, मता बेद भी हो जावे, जे ओ खोले बल जुल्फां दे राही रापुल जावे, ए तो बाएडा हुसन महीदा, जिदी जाल ना झली जावे, ए आदम डा सोना माही, सानू किधरे नजर नया वे।
अजड़ी कह लगा जे नबी एडा सोना मैं नहीं वेख्या। हजरत अबू हुरैरा रोंदे जंगल वल जा रहे, अजड़ी कह लगा जा ना बाले आओ तेरा नबी ते नहीं वेखे आओ। अज दिल दिल गुजरे बड़ा अजीब मंजर पिया वेखना, तेरिया बकरिया ना कुछ खादिया ना पीदिया ने, ओ सामने गार ने अदरों किसे दे रोंदिया आवाज़ आउंदिया ने, बकरिया गार दे मुंह अगे मुंह रख के रोई जांदिया ने, पुछिया गार चो आवाज़ की आउंदिया ने। अजड़ी कह लगा बाबा आउंदिया ने उम्मती उम्मती उम्मती। हजरत बुरा फरमान लगे अजड़ी ओ ते तेरा नबी है जेड़ा उम्मत दे गम च रोई जा रहा। दौड़ दे आप गार दे अंदर आए, देखिया नबी पाक सजदे च रोई जा रहे, नबी करीम दे अथरुआ दे नाल सारी गार दी जमीन तरे हो गई। आगे बुरा रन जफा मारे आओ, अर्ज की सोने उठ दुनिया उजड़ गई आ, उठ सोने मदीने दिया गलियां सुजिया हो गई नी, गुलामा दे कले जे फट जान गए। सुने आजा मदीने चलने तेरे नबी जारो की तार रोई जा रहे। हजरत बुरा रोते मदीना तैयबा आया, फरमा दे लोगो जल्दी जाओ कमली वाले गार जपे रोंदे ने। सारे मदीने वाले दिया दौड़ा लग गई। हजरत सिद्दीक अकबर आके नबी पाक नु जफा मारे आओ, अर्ज की सुने उठ तेरा सिद्दीक आई, कमली वाले केड़ा कम लग गया आई, सोने मैनु दस मैं रो लेना। नबी करीम जर की तार रोंदे जा रहे, हजरत उमरे फारूक ने आके जफा मारे आओ, अर्ज की उठ सोने तेरा उमर आया ही, नबी करीम जरू की तार रोंदे जा रहे। सारे मदीने वाले अर्ज की कमली वाले एक बारी उठ के दसो रोंदे क्यों, नबी करीम सजदे च रोंदे जा रहे। किसी ने आख्या जल्दी जाओ कोई ओनू जाके बुला के लै आओ, किनू वे के नबी नू चैन आ जाता है, कोई नबी दी बेटी फातिमा नू लेके आ जाओ। हजरत सलमान ने पारसी दौड़ते मदीना तैयबा आया, आके सैयदा जारा दा दरवाजा खटकाया, अर्ज की सैयदा जरा जल्दी आया जे, नबी करीम घर च पे रोंदे ने। सैयदा परदा करके बाहर आई आओ, अबू जर सलमान ने पारती परमा देने तेरा वे के कलेजा कब गए हो। नबी दी शहजादी ने जड़ी चादर लई आई, उन्होंने बारह जगह टांके लगे ने। नबी पाक दी बेटी रोंदी गार दे अंदर आई आओ, आके बाबा नु जफा मारे आओ, अर्ज की बाबा उठो जरा आई है, बेटी दी आवाज सुन के उठ के मेरे नबी सीने न ला ले आओ। अर्ज कर दिया बाबा एक घड़ी नहीं सो गुजार दे, तीन दिन की मैं गुजार लेने, अपनी बेटी नु मिलन क्यों नहीं आई। तेरे नबी सीने ला के फरमाया फातिमा, अल्लाह ने कुरान दी आयत नाज़िल फरमाई है, अल्लाह फरमाता वा इन्नकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हतमम मक़दिया। अल्लाह फरमाता सारे नु पुलसी रात गुजरना पवेगा, मैं रोना मेरे गुलाम की मैं गुजरन गे, गुनामा दिया पंडा चुके 500 साल दा सफर होवेगा। बेटी बाबा दे सीने नाल लग गई, अर्ज की बाबा बेटियां को बाप रोंदे नहीं वेखे जाते, बाबा रोवो ना मैं रब नाले आपे गल कर लैनी आं। फरमा दिया अबू बकर जी तेरे बाबा रोंदे ने, दसो कयामत नू मेरे बाबा ली की करोगे। आपने फरमाया सैयदा मैं वादा करना वा उस वेले तक जन्नत च नहीं जावांगा जब तक नबी दी उम्मत दे वडेरे पुलसी रात ना गुजर जाओन। फरमा दिया मौला अली दसो मेरे बाबा ली की करोगे। आपने फरमाया जहरा वादा करना वा उस वेले तक जन्नत च नहीं जावांगा जब तक नबी दी उम्मत दे नौजवान पुलसी रात ना गुजर जान। फरमा लगिया वे मेरे पुत्रो दसो नाने लिखी करोगे। अर्ज की अम्मी वादा करने आओ उस वेले तक जन्नत
च नहीं जावांगे जब तक नाने दी उम्र दे बच्चे पुलसी रात न गुजर जाओन। सीने लगे कह लगी बाबा वादा करनी उस वेले तक जन्नत च नहीं जावांगी जब तक औरत उम्र दियां पुलसी रात न गुजर जान। सैयदा भी रो रही तेरे आका भी रो रहे सारे मदीने वाले भी रोई जा रहे। अचानक जिब्रील आ गए अर्ज की कमली वाले आओ अल्लाह फरमाता अपनी बेटी न चुप करा लो ज्यादा रोंदी नहीं वेखी जाती। अल्लाह फरमाता सोने कयामत नु जिवें तेरी बेटी आखेगी असी उवें कर लवां। बेटी जिहड़ी अपने बाप दी सखावत वर्गी ऐसी सखावत कर दी है कि जिब्रील भी कदे कदे मिसकीन बन के आ जांदे। मैं जे इस पेंडे पै गया मैनूं बड़ा वक्त दरकार है। जवानो जब नबी पाक की बेटी सैयदा पाक जवान हुई ना तो मौला अली भी जवान हुए मदीना तो बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक ते उमर फारूक ने फरमाया अली तू भी जवान है ते नबी की बेटी भी जवान है ते रिश्ता मांग ले। फरमाया दिल ते मेरा कर दे पर मैं किवें मगा सारी जिंदगी मुहम्मद के टुकड़ियां ते पल के गुजारी। यारा ने हौसला बताया तो मौला अली आ गए नबी पाक की महफिल च आके ओ नुकर च बैठ गए गोडियां ते सिर रखिया ते जारो कितार रोई जा रहे कदे कदे रुखे मुस्तफा वेखदे फिर रोंदे। निगाहे रहमत उठी ते मेरे नबी फरमा अली तेरा करीब आ ना मौला अली आए मेरे नबी ए इंजी अब्दुल्ला वाले हाथा चली दा चेहरा लेके फरमा क्यों प्यार हो रहे। मौला अली नाले रो रहे ते नाले कदे नहीं कुछ नहीं यार सुन अल्लाह कुछ भी नहीं नहीं कुछ नहीं हुजूर। नबी पाक ने फरमा दस क्यों रोना। मौला अली दी चीख निकल गई ते रो के अर्ज की दसा ते उन्होंने जिन्हों पता कोई नहीं ते अल्लाह मुल्क अय्यूब दा महबूब है सोने दसा तो जिन्हों पता कोई नहीं। दिलों के हाल जानन वाले तो सारी ही जानना। नबी करीम ने अली नो फड़ के सीने नाल ला लिया। फरमाया अली रो ना तेनू की लगता मैनू पता कोई नहीं। फरमाया अली मैं जानना अपने ते फातिमा दे रिश्ते च उलझे आए। फरमा अली ओली तू ते हुन रिश्ता लैना है तेरे तू पहले जिब्रील आए ने उन्हां दी कीती कमली वालिया। अल्लाह फरमांदा अली ते जारा दा निकाल असा अरशा से कर दिता है तुसी फरशां ते भी कर दे। चलो हुन हाथ खड़े करके बोलो मैं कुछ नहीं कह रहा अपना भी आख्या नाल दिन भी थोड़ा सहारा करा के भी हाथ चुके बोलो सुभान अल्लाह। मेरे नबी फरमा जा अली मैं तेनों अपनी बेटी का रिश्ता देता। अस अपनी बेटी या बहन का रिश्ता करना हो ना तो अस पहले पूछना तुहाडे कोल कोठियां किनियां ते कारां किनियां। पर मेरे नबी ने अली नूं पहले रिश्ता दिता ਤੇ ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਕੱਲ ਹੱਕ ਮਹਿਰ ਵੀ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੇ ਵਲੀਮਾ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਕੋਈ ਪੈਸੇ ਹੈ ਨਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਕੇ ਪੈਸੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੇਟੀਆਂ ਤੇ ਬਹਿਨਾਂ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰੋ ਉਦੋਂ ਕੋਠੀਆਂ ਤੇ ਕਾਰਾਂ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਰੰਗ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚੜਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਨਬੀ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੇਰੀ ਬੇਟੀ ਤੇ ਬਹਿਨ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। हमेशा ओ वेख्या करो जिहड़ा पंज वेले दा नमाज़ी होवे चेहरे ते दाढ़ी होवे रसूल अरबी नाल प्यार करन वाला हजूर दा आशिक होवे। मौला अली अगो अर्ज कीती या रसूल अल्लाह तुहानूं पता मैं फकीर जिहा बंदा ते मेरे कोल ते कुल कायनात तीन ही चीज़ां ने इक मेरे कोल घोड़ा है इक तलवार है इक ज़रा है
नबी पाक ने फरमाया घोड़ा ते तलवार मुजाहिद दी निशानी है, फजीरा तू की करनी है तो रब दा शेर है। मुझे सच्ची पूछो ते लोड़ उन्हों तलवार दी भी कोई नहीं। एक दिन सैयदा ज़ारा पाक ते मौला अली कट्ठे बैठे थे, अचानक गली चो आवाज आई मुजाहिदीन जल्दी आओ, नबी पाक फरमा रहे ने जंग ते जाना है जल्दी आओ। मौला अली ने जुत्ती मुबारक पहनी ते टुर पे दरवाजे च गए ते सैयदा फरमा दिया ने हुजूर तलवार ते लै जाओ जंग ते चलियो। मुड़ के फरमान लगे हजूर ने आख्या जल्दी आओ, आपे उथे किसी काफिर कोलो खो के उथे ही वरतावांगे। लोड़ उन्हें तलवार दी भी कोई नहीं। नबी करीम ने फरमाया जा ली जीरा बेच दे, जीरा लोहे दा लिबास। अज जिवें असीं अपने कपड़िआं ते वेस कोट पहनने आ ना, इस तरह जदों जंग ते जांदे सन ते अपने सीने ते लोहा, कंढ ते लोहा, सर ते लोहे दा खौद, टोपी पहन के जांदे सन, उहनूं जीरा कहा जांदा सी। मगर मैं तारीख दी कुतुब विच पढ़िया कि मौला अली दी जीरा ते सीने ते लोहा लग्या सी ते कंढ ते कपड़ा लग्या सी। किसे आख्या अली तेरी जीरा ना मुकम्मल है, फरमाया क्यों? आख्या कंढ ते लोहे दी जगह कपड़ा लग्या है। फरमाया मैनूं कंढ ते कदे लोहे दी लोड़ नहीं पई। हजूर क्यों? फरमाया रब दा शेर आ ना, कदे कंढ कीती मुलाकात हो गई। फरमाया अज मुबारक होवे, नबी पाक ने मैनूं अपनी बेटी का रिश्ता दिता है ते अज मेरी फातिमा नाल शादी है ते मैं ना जीरा वेचन आया। हजरत उस्माने गनी फरमांदे ने मैनूं भी वेच दे। 480 दिरहम जो सौदा हो गया। मौला अली जीरा दे के ते पैसे लेके जब टुरे ना ते हजरत उस्मान ने गली आवाज दे के फरमाते ने अली जरा ठहर यार। फरमाया जी हुजूर। आखे आ जीरा भी ला जा। मौला अली फरमाते ने जब खरीद ली ते वापस क्यों कर दियो? फरमाया तू मेरा यार नहीं, जंज ते जाना है ते उथे भी ते न्योंदरा देना ना, ते अली तो अपनी जीरा ही ला जा। किड्डा नबी दे असहाब ते नबी दी आल च प्यार है कि रिश्ता नबी दी बेटी फातिमा ते अली दा ते रिश्ते दा मशवरा अबू बकर ते उमर ने दिता ते शादी फातिमा दी अली दी ते पैसे उस माने गनी दे पे लग दे ने। मौला अली पैसे ले आके नबी पाक दे कदमा च रखे, अर्ज कीती मैं जीरा बेच के आया या रसूल अल्लाह, 480 दिरहम रखे। हजूर फरमा अबू बकर जी या रसूल अल्लाह, बिलाल जी या रसूल अल्लाह, रजी अल्लाह तआला अन्हु। फरमाया आ पैसे ला जाओ ते मदीने दी मंडी जाके ते मुहम्मद दी बेटी फातिमा दा जहेज खरीद के ले आओ। जहेज अबू बकर सिद्दीक ते हजरत बिलाल हबशी ने खरीदा। शादी आ गई मौला अली ते ज़हरा दी। नौजवानों मदीना तैयबा दी गली च बारात जा रही। अली दूल्हा ज़ारा दुल्हन, अबू बकर बराती, उमर बराती, उस्मान बराती, बिलाल बराती, तलहा बराती, ज़ुबैर बराती, अबू हुरैरा बराती। नौजवान कुड़ी वालों भी नहीं, मुंडे वालों भी नहीं, बरात भंगड़े पाती नहीं जा रही, नबी ते दरूद पढ़ती जा रही। बरात मैरिज हाल च नहीं गई, मस्जिद नबी दे अंदर गई। निकाह पढ़ाने वाला किसे मस्जिद का इमाम नहीं, नबियां दा इमाम है। पता चलिया जदू दूल्हा इंज दे, दुल्हन इंज दे, बराती इंज दे, मैरिज हाल इंज दे, निकाह इंज दे, औलादा हसन हुसैन वर्गियां चमदियां। औलादा डकैत ही पैदा होनी है ना। काश मेरी मिल्लत दे नौजवान दा ज़ौक बदल जाए, बेटे दा भी ते बेटी दा भी, ते बेटा ते बेटी अपने बाबा नूं आखे बाबा मैं शादी नहीं करानी जब तक मेरी मेहंदी जगह मुहम्मद दा मिलाद ना हो, ताकि मेरी आने वाली नस्लों तक मुहम्मद दे मिलाद दी बरकत आ जावे। शादी इंसान दी नवी जिंदगी दा आगाज हुंदा है ते जिहदा आगाज ही बुरे काम तो ते नबी पाक दी शरीयत नाल बगावत करके कीता जावे, उस शादी च बरकत हो किवें सकदी है? इसे वास्ते तलाक दी शरा वध गई है ना, क्योंकि आगाज ही चंगा नहीं कीता जा रहा ते फिर इख्तिताम किवें चंगा हो सकदा। तो इब्तिदा चंगी कर ते फिर इख्तिताम रब दे सुपुर्द कर दे, अखीर रब चंगी कर देवेगा। अपनी शादियां ते मेहंदियां दी जगह मुहम्मद दी शरीयत दा धजियां ना उड़ाओ, बल्कि कमली वाले दा मिलाद कराया करो। तुहाड़ियां आइंदा नस्लां च होर कुछ ना होवे ते हाफिज़े कुरान ते पैदा जरूर होवणगे, तुहाड़ियां कबरां ते पढ़न वाले बच्चे पैदा होवणगे।
शादी होगी नबी पाक की बेटी सैयदा ज़ारा दी, रुखसती नहीं हुई, निकाह पड़िया गया, 6 महीने निकाह नो गुजर गए। 6 महीने बाद मौला अली ते आप दे छोटे भाई हजरत अकील रजी अल्लाह तआला अन्हु मदीना दी गली च जा रहे ते अबू हजरत उम्मे ऐमन आ रही है जिन्ना मेरे नबी नु पालिया सी। हजरत अकील कहन लगे अम्मा जी साडी ते जुरत नहीं नबी पाक नु अर्ज करिए, पर तुसी ते हुजूर दी अम्मी लगदे हो, हुजूर नु पाले है ते साडे वल अर्ज करो कि या रसूल अल्लाह हुन साडी बाबी फातिमा साडे घर भेज दियो। फरमांदी है मैं गल करनी है हुजूर नाल, आके अर्ज कर दी या रसूल अल्लाह मेरा दिल करदा फातिमा नु हुन फातिमा दे घर ना भेज दईए। वो भी नबी से मेरे आका समझ गए, आपने फरमाया अम्मा जी आज ही फातिमा अपने घर जावे, इत्तला कर दियो कि ज़ारा नु तैयार करो ते अली नु इत्तला कर दियो कि आके अपनी दुल्हन नु ले जाओ। सारी मदीने दी औरतें इकट्ठियां हो गई, अम्मा आयशा सिद्दीका फरमाती है मैं सारी जिंदगी मदीने गुजारी पर पूरी जिंदगी में मदीने चेड़ी सोनी शादी नहीं देखी जेड़ी सोनी शादी मोहम्मद ने फातिमा दी की थी। मौला अली दूल्हा बन के दोबारा बारात आ गई तो सैयदा ज़ारा पाक दुल्हन बन गई, मदीने दी सारियां औरतें इकट्ठियां ने, नबी पाक नु खबर मिली या रसूल अल्लाह आ जाओ बेटी तैयार है। औलाद वाली खरामा खरामा अपने हुजरे दे अंदर आए, सरवरे कायनात ने देखा बेटी दुल्हन बन के नुकर च बैठ के रोई जा रही, कमली वाले अंदर आए बेटी उठ के बापा नु सीने ला के रोई जा रही, नाले बेटी ने बाप नु जफा मारिया, नबी करीम ने बेटी दा मथा चुमया, फरमाया ज़ारा रोंदी क्यों, अर्ज कर दी बाबा कोई वजह नहीं, फरमाया बेटी रोनी है जहेज थोड़ा है, अर्ज की थी बाबा मैं दुनिया दा माल की करना मैं ते आप बतूला, फरमाया बेटी रोनी है तेरा वीर कोई नहीं, अर्ज की थी बाबा मैं वीरा वास्ते भी नहीं रोनी, फरमाया बजारा रोनी क्यों है, अर्ज की थी बाबा मैनो अम्मी दी याद पई आउंदी है, अज कदे मेरी मां खदीजा जिंदा आउंदिया, मैनू बड़े चावा नौल विद्या कर दिया, दिया सा फरमा देने आए मामा बोले आए ए मामा दे कोले आए सा फरियाद ले जांदे पर मोया मामा वाले रो रो आपे चुप कर जाते, मियां सा परमाद ने बेशक मगरू इल्ज़त देनी बाप दनामा वाली फेर नहीं लभदी दुनिया अंदर उल्फत मावां वाली, बेटियां पैदा होन ते मावां पहले दिन जहेज जोड़ना शुरू कर देंदियां, कुछ किसी उस बेटी को जिदी मां टुर गई है वो बेटियां नुकरां च बह के रोंदियां ने, जद बेटियां जवान हुंदियां ने मावां बड़े चावां दे नाल विदिया करदियां ने, अज बेटी दे जाण दा वेला आया मां दियां यादा आईया, उस वेले मां नूं बेटी बाबे उल के कहन लगी बाबा अज मैनूं मां दी याद आई है, सारियां मदीने दियां औरतां रोण लग पईआं, मेरे आका नूं भी खदीजा दियां वफावां याद आईआं, सरकार ने रो के बेटी नूं सीने नाल लाया, फरमाया बेटी रो ना की होया जे अज तेरी मां कोई नहीं, अज मैं तेनूं अली दे वेड़े छड़ के आवां, अज मैं तेनूं पियां वाला प्यार भी देवांगा मावां वाला प्यार भी देवांगा। फरमाया पानी बाकी पी लो, दोनों ने थोड़ा थोड़ा पानी पीता, नबी पाक हाथ उठा के अर्ज की नीली छत वाले जिम्मे आ सोनी जी जोड़ी है ना अगो भी सोनी जी जोड़ी है ताका। मौला अली ते सैयदा ज़ारा पाक दा घर वसिया, मौला अली दा घर ना नबी पाक दे घर तो थोड़ा दूर सी, मोहल्ला दूसरा सी मदीना तैयबा। एक दिन बेटी रोंदी आ गई ते अर्ज कीती बाबा मैनूं इन्ना दूर कर दिता जी,
मेरे तो तुहाडे बाज नहीं रहा जांदा। फरमा बेटी की चाहती हो? अर्ज की या रसूल अल्लाह आज जिहड़े तुहाडे गवांडी अनसारी सहाबी ने ना इन्हां नूं कहो कि मेरे घर दे नाल वटांदरा मार लो, वटा लो, ये उत्थे चले जावां ते मैं तुहाडे हमसायगी च आ जावां। नबी पाक ने फरमा बेटी को भी बच्चियां वाला है, मैं उन्हें किवें कहां कि अपना घर छोड़ दो। बेटी ते टुर गई, सहाबी रसूल नूं पता लगा ते आके अर्ज कीती या रसूल अल्लाह मैं सुनया सैयदा ज़ारा पाक मेरे घर विच रहना चाहुंदियां ने, ते सुनया या रसूल अल्लाह तुसीं भी ये चाहुंदे हो? मेरे नबी फरमाए चाहुंदा ते मैं भी ये। अर्ज कीती या रसूल अल्लाह फिर बेटी नूं पैगाम भेजो कि हुण ही आ जाओ। हजूर ने फरमाया तू कित्थे रहेगा? अर्ज कीती लजपाला तू ते तेरी बेटी राजी रहे, मैं मदीने दे बाहर को कखां दी कुल्ली पा के भी गुजारे कर लवांगा। सैयदा ज़ारा पाक नबी दे, पाक दे हमसायगी हजूर दे गवांड आ गई। अमाशा सिद्दीका ते हजरत सैयदा ज़ारा पाक दे मकान च इक ही दीवार सी, हजूर तो दीवार भी बर्दाश्त ना हुई ते मेरे नबी ने उस दीवार च खिड़की खोल ली। सारा दिन खिड़की विचों बेटी नूं टुरदियां फिरदियां वेखना फिर भी तसली नहीं आउंदी। पंज वेले नमाज पढ़ के पहले बेटी दे घर जांदे ने फिर अपने घर आ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਸ਼ੇਖ ਮੁਹੱਕਕ ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੁਪਹਿਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਦਿਲ ਨਾ ਲੱਗੇ ਬੇਟੀ ਦੇ ਬਾਜ ਟੁੱਟੇ ਟੁੱਟੇ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਬੇਟੀ ਦੇ ਹੁਜਰੇ ਚ ਆ ਗਏ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਬੇਟੀ ਤੰਦੂਰ ਚ ਰੋਟੀਆਂ ਪੀ ਲਗਾ ਹੋਏ। ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀਏ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਇੱਥੇ ਚੌਧਰੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਮਾਨ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਮੇਰੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਨੀ ਤੇ ਦੋ ਨੌਕਰਾਨੀਆਂ ਭੇਜਿਆ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇ। ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹਾਂ, ਉਹ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਬੇਟੀ ਹੈ। मौला अली फरमाते ने सैयद हज़ारा पाक की गर्दन ते निशान सी, पूछा हजूर कादा निशान सी? फरमा पानी दी मशकां चुक चुक के निशान बन गया सी, चक्की चला के हाथ हाथ मुबारक ते छाले। शहजादी के कौन हैं दी? हजरत उम्मे अमन फरमा दी एक दिन मैं सैयद हज़ारा पाक नु वेखण गई ते वेख्या फातिमा सुतियां ते चक्की आप ही चल दी ते हसनैन दा झूला भी पै झूल पै आके अर्ज की सोने हाँ मैं अज वेख के अजीब मंजर आई हाँ फातिमा सुती ते चक्की चल रही ते फातिमा सुती ते हसनैन दे झूले भी पे आप ही झूलते ने। फरमाया अम्मा जी असल च अज मेरी बेटी रोज़ा रखे ते गर्मी मदीने बड़ी है। अल्लाह फरमाया जबरील अज मेरे महबूब की फातिमा थक गई है ते प्यास भी लगी हो गई ते मैं फातिमा ते नींद तारी कर देना सो जाती है ते जबरील तू जाके घर दे कम करके आ जा। वो चावे ते होरां ते फरिश्ते उहदे घर दे कम कर जांदे ने पर तंदूर च रोटियां आप ला रही है, पानी दियां मशकां आप भरदी। मेरे नबी ने वेख्या बेटी तंदूर च रोटियां लगा रही ते मत्थे ते पसीने दे कतरात, शफकत पिदरी तो बर्दाश्त ना होया ते नबी करीम अलैहि सलातो सलाम अगे होके फरमान लगे बेटी तू पिछे हो, पेड़े बना के दे, मैं तेरा बाबा मुहम्मद तेनू रोटियां पका के देवां। फिर फितरत की निगाह ने अजीब जहा मंजर वेख्या कि बेटी पेड़े बना के दे रही थे नबियां का इमाम तंदूर च रोटियां प्याला हो रही। क्या शफकत है, थोड़ियां जे रोटियां लगा के मेरे नबी हुजरे चाहे अजय सरकार आके बैठे ने तो थोड़ी देर बाद सैयदा भी पर्दा करके आ गई। उठ के मेरे नबी इस्तकबाल बेटी का किया, शफकत दे रहा। अज बेटी आवे तो बाप उठ के सीने लगावे तो कोई अजीब मंजर नहीं, पर जदों बेटियां पैदा होंदियां सन ते बाप अपनी बेटी जिंदा ही दफन कर देंदे सन ना, उस दौर च मुहम्मद दी धी आउंदी है कमली वाला उठ के खड़ा हो जाता है। सीने लगा के फरमा बेटी क्यों परेशान, अजे ते मैं हुण मिल के आ रहा। अर्ज कीती बाबा जड़ियां मुरटियां मैं लगाइयां पक गईयां ने, जड़ियां तुसीं लगाइयां पकदियां ही कोई नहीं। नबी करीम ने सीने लगा के फरमाया बेटी ज़ारा इत्ते दुनिया दी आगे कदे दो तख दी अग भी आ जाए ये रोटियां पकनियां कोई नहीं, हाथ मुहम्मद दे लग गए। जेड़े आटे नु नबी दा हाथ लग जाए उन्हों अग नहीं पकांदी ते जेड़ी हो वही मुहम्मद दा टुकड़ा। ते जेड़े गुलाम दे सीने च कमली वाला आप वसदा होवे ओ गुलाम दोजख च किवें सड़ सकदा है। ਉਹਨਾਂ ਬਾਪ ਤੇ ਬੇਟੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਸ਼ਫਕਤ ਸਖਾਵਤ ਮੈਂ ਹੁਸਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਅਦਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ। ਬੜੀ ਲੰਬੀ ਤਕਰੀਰ ਹੋਣੀ, ਆਓ ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਬਾਤਾਂ ਮਲ ਆਉਦੇ ਹੋਲੇ ਲੈ ਚੱਲਦਾ। ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਪਰਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਤੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਉਜੜ ਗਈ।
نبی پاک نے جدو دنیا تو پردہ فرمایا میں کتاب وچ پڑھیا جڑے صحابہ کھڑے سن بیٹھ نہ سکے تے جڑے بیٹھے سن اٹھ نہ سکے کئی صحابہ نبی پاک دے وصال دی خبر سن کے فوت ہو گئے حضرت بلال حبشی دی حالت ہو گئی کہ نبی پاک دے وصال پاک دے بعد مدینے دی گلیاں چ پھردے نے روندے نکے نکے بچیاں نوں سینے لگا کے فرماؤندے نے کدھر میرا محبوب ویکھیا جی نبی پاک دا ذکر سن کے بچے رون لگ پیندے نے تے بلال رو کے فرماؤندے نے جے کسے نوں حضور ملے تے مینوں وی ویکھایا جی حضرت صدیق اکبر دی حالت ہو گئی سارا دن مدینے دے باہر کھڑے رہندے نے شام ویلے گھر آندے نے تے گھر والے پوچھدے نے حضور دن کتھے گزارے تے رو کے فرماؤندے نے مدینے دے باہر جا کے رستے ویکھ رہیا ہورے کسے راہ چ میرا ماہی واپس آ جاوے حضرت عبداللہ بن زبیر اس ویلے عبداللہ بن زید اس ویلے اپنے کھیتاں نوں پانی دے رہے سن جوان پتر نے جا کے آکھیا ابو جی نبی پاک دنیا تو پردہ کر گئے نے صحابی نے مڑ کے پتر ول بھی نہیں ویکھیا آسمان ول نگاہ اٹھا کے کہہ لگے جڑا تیرا محبوب ٹر گیا تے میں تیریاں اکھیاں دا کرنا وی کی اے انہاں اکھیاں دا نور واپس لے لے تیرے محبوب دے بعد کسے ہور نوں نہ ویکھاں کہ تیرے اکھیاں دا وضو ہی نہ ٹٹ جاوے اکھاں نبی نہ ہوئی انہاں نوں ماہی دے بعد کچھ نظر ہی نہیں آندا او اونٹنی جدے تے میرے نبی پاک سفر فرماندے سن جدا نام سی غادہ با او اونٹنی تے تے نبی پاک دی قبر انور کو بیٹھی رہی تے روندی رہی نہ کچھ کھاوے تے نہ پیوے سرکار نظر نہیں آئے تے انہیں مدینہ دے کھو چ چھال مار کے جان قربان کر دتی نبی کریم دا گدا یا فور جدا نام سی جدے تے سرکار سواری فرماندے سن او تین دن مدینہ دی گلی چ روندا پھردا رہیا تے حضور نو ڈھونڈدا رہیا بے زبان کسے نو پوچھ نہ سکیا کہ قبلی والے کتھے نے پر سرکار دا ہجر تے وچھوڑا برداشت نہ تے مدینہ دیاں دیواراں نوں ٹکرا مار کے انہیں مدینہ دی گلیاں چ جان قربان کر دتی لالیاں والے من سچی دسو جے غلاماں تے جانوراں دا وچھوڑے چ آ حال ہے نبی دی بیٹی دا کی حال ہویا ہوے گا نبی پاک دے دنیا تو پردہ کر تو بس اے کہ فاطمہ تو زارا 6 مہینے زندہ رہی اور اے بھی یاد رکھے گا حضرت فاطمہ تو زارا دنیا تو کوئی وڈیری ہو کے نہیں گئیاں آپ نے جس دن دنیا تو وصال کیتا اس دن آپ دی عمر مبارک تقریباً 24 یا 25 سال سی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا عین جوانی چی دنیا تو ٹر گئی تے آپ دے دنیا دی جامت تو ہور کوئی وجہ نہیں ایک ہی وجہ کہ باپ دا وچھوڑا ہی برداشت نہیں ہو رہا 6 مہینے زندہ رہی نبی پاک تو بعد کسے نے 6 مہینے چپ کیتا نہیں ویکھیا دنیں بھی رونا تے رات بھی رونا نہ کچھ کھدا نہ کچھ پیتا 6 مہینے لگاتار روندیاں رہیاں تے مدینہ دی عورتاں آ کے کہندیاں فاطمہ یا صبح رویا کرو یا رات رویا کرو تہاڈے رواں نہ کسے دن ساڈے کلیجے پھٹ جانے نے کدے تے آرام کریا کرو تے فرما دیاں آرام کتھوں لے کے آواں جنہاں نوں ویکھ کے آرام آوندا سی او ماہی ٹر گئے دن بھی رونا تے رات بھی رونا کدے کدے نبی پاک دی قبر انور تے آ کے لیٹ جاندیاں نے عرض کردیاں بابا دعا کریا جے تہاڈے بعد میری زندگی کدھرے لمبی نہ ہو جائے میرے کول ایڈا لمبا وچھوڑا نہیں برداشت ہونا لوگ چپ کراندے نے عورتاں کے تے فرما دیاں لوگو جیڑا غم مینوں لگ گیا نا او غم کدے دن نوں لگ جاوے تے او دن بھی رات بن جاوے فرما دیاں لوگو تہانوں نہیں پتہ میرے بابا دا وچھوڑا میرے نال کیڑا سلوک پیا کردے دنے بھی روندیاں تے رات بھی روندیاں نے لوگ تسلیاں دے دینے تے رو کے فرما دیاں نے ٹر گئے نے اے دلدار دلا دے بدنوں چکے مہارا اجڑی پستی نظری آوے گنڈ دیتی رات بھی روندیاں نوجوان روندیاں 6 مہینے گزر گئے رمضان شریف دا مہینہ آیا مولا علی فرماتے نے میں گھر آیا ویکھیا جے فاطمہ گھر دی صفائی پیاں کردیاں نے اج بچیاں نوں غسل پیاں آپ کراندیاں نے اج کھانا بنا کے بچیاں نوں پیاں آپ کھلاندیاں نے
मौला दी फरमान लगे जारा आज मैं बड़ा राधी हूँ आज तुम्हारी तबीयत संभल गई है। मौला दी दामन पकड़ के कमरे च ले गई हूँ। फरमा दिया मौला अली जरा पुत्रा नाने दे रोजे ते भेजे आज ना दो जरूरी गल्लां करनिया ने। मौला दी फरमान लगे पुत्रों जल्दी जाओ जाओ के नाने दे रोजे ते मां ली दुआ करके आओ। अल्लाह तुहाडी मां नूं सेहत अता करे। हसनैन करीमैन रोंदे बाहर निकल गई। अचानक सैयदा दी तबीयत न साधे हो गई। मौला अली दी गोदी च सर रखे आओ रोके फरमा दिया मौला अली अज अद्धी रात वेले मेरी रोंदियां अख लग गई। मेरे बाबा मेरे साहब जे आए मैं अपने बाबा नूं जफा मारे आओ। अर्द की बाबा पर सनतियां नाल इंज नहीं करी दो मैं ते दिने भी रोनी आ रात भी रोनी आ। तेरी अम्मी भी टुर गई मेरा वीर भी कोई नहीं बाबा तुसी भी जुदाइयां दे गए हो। मैं दिन भी रोनी हूँ मैं ते रात भी रोनी हूँ। अर्द कर दिया बाबा या ते जारा तुले आ जाओ या मैनू नाल ले जाओ बाबा मैं जान नहीं देना। बाबा मेरा तुहाडे बाज दिल नहीं लगदा ए हिजर तेरा जे आए पानी मंगे वे ते खून ना दे गेड़ा ए खून ना दे गेड़ा की करदा हो तेनु कोल बिठा के ते दर्द पुराने खेड़ा। नबी पाक ने सीने न ला लिया फरमाया बेटी रो ना ये दिल तेरा नहीं लगदा दिल मेरा भी नहीं लगदा। आदि मां तैयारी करना है मैं सारे नबिया नु लेके तेरी रूह दा इस्तकबाल करना है। अज जन्नत च रोदा कठिया इफ्तार करांगे। सैयदा फरमा दिया मेरे बाबा दे कोल मैं टुर चली आओ ये सुपने अंदर आए मेरा माही मिले ते मैं गल भी चिपा लिया बावा ते डर दी मारी अख ना खोला इते फेर भी छड़ना जावा। सैयदा ने हथ जोड़ ले फरमा दिया मौला दी मेरी अज आखरी रात मैं अपने बाबा कोल टुर चली मौला ली रो के फरमाउन लगे दादा अजे ते नबी दा भी छोड़ा नहीं भुलिया अपने जान दियां गल्लां ना कर तेरे निके निके बच्चे नहीं। फरमा दिया मौला ली की करो मेरा बाबल बगैर दिल नहीं लगदा। फरमा दिया मैं टुर चली मेरे बाद मेरिया चार वसीयतां पूरियां कर दे आज। मौला अली ने फरमाया जरा बोलो। सैयदा ने हथ जोड़ ले नौजवान पहली वसीयत दा वेला आया नबी दी शहजादी ने हथ जोड़ ले। फरमा दिया मौला अली मैं टुर चली जिंदगी कठिया गुजरी है अली तुहाडे बच्चियां दी मां कदे मैनू आवाज दित्ती होवे मैं सुन ना सकी आवां मैनू माफ कर दे आज कदे खिदमत कोताही होई होवे अपनी जरा नू माफ करे आज। हथ जोड़ के फरमा दिया मौला अली मैनू बीवी समझ के माफी ना दे आज बच्चियां दी मां समझ के माफी ना दे पर मैनू मुहम्मद दी धी समझ के माफी दे आज। मौला अली दी चीख निकल गई हथ खोल के फरमाउन लगे दारा इंज दियां गल्लां ना कर मैं बड़ा राधी हूँ। नबी दी शहजादी ने हथ जोड़ ले फरमा दिया मैनू किसे कदे नहीं वेख्या हो मेरा जनाजा भी रात नू लेके जाया अज मेरा जनाजा वेख के कोई आखे ना नबी दी धी दा जनाजा पिया जांदा है
तीसरी वसीयत दा वेला आया हो लोगों कलेजा फट जा रहे नबी दी बेटी ने हाथ जोड़ ले फरमा दिया मैं टुर चली हां जिन्हां दियां मावां बचपन च छड़ जांदियां हुण ओ पुत्तर दीवारां नाल लग के रोंदे ने दियां नुकरां च बैठ के रोंदियां ने मैं टुर चली हां अली मेरा हसन रोवे ना मेरे हुसैन रोन ना दे आज मेरी ज़ैनब रोवे ना मेरी कुलसुम दा ख्याल रखे आज ए मेरे बाद रोए मेरी खबर जरूर तड़प जाएगी फरमा दिया मौला अली कल तुसा मेरे कफन दफन च लग जाना है पता नहीं कोई इन्हां नूं खाना खिलावे के ना खिलावे मैं जांदी वार खाना खिला चली हां बेड़ा साफ कर चली हां करबला दी धूड़ जुल्फा च पैनी है मैं इन्हां नूं गुसल करा के जुल्फा सवार चली हां मेरे बच्चियां नूं रोन ना दिया जाए मौला अली फरमाउन लगे दारा ओ तेरी औलाद है मेरी भी औलाद है आखरी वसीयत दा वेला आया नबी दी बेटी ने हाथ जोड़े ने फरमा दिया अली जिंदगी कठिया गुजारी है अली मैं तुहाडे बच्चियां दी मां वा जदों मैं टुर जावा मैनू भुल ना जाया जे अपनी फाती मैनू याद रखे आज मेरी कबर दे आंदे जांदे रे आज मौला अली ने भी हाथ जोड़ ले फरमा लगे तू नबी दी शहजादी है मैं फकीर जिया बंदा तेरिया खिदमत नहीं कर सकया जरा जदों बाबा खुल जावे अली दिया शकैत ना लवी मैं बड़ा फकीर जिया बंदा वा फातिमा मेरे नबी नु मेरा सलाम कह देवी मौला अली भी रो रहे सैयदा भी रो रही इमामे हसन हुसैन रोंदे आ गए कहन लगे अम्मा अजे चाहना मौला अली सीने लगा के फरमाया रोंदे क्यों अर्ज की बाबा नाने दे रोंदे ते जा रहे सा दो सोनिया शक्लां नजरे आईया उन्हें आख्या बच्चों जल्दी जाओ मां टुर चली जाए जाती वारी मां वेख लो असा पुछया तुसी कौन हो फरमाया अल्लाह दे नबी इब्राहिम ते इस्माइल असी सारे नबी तुहाडी मां दी रूह लैन आए आ दुआ पुत्रा ने आके मां दे कदमां ते होंठ रखे सैयदा दी रूह परवाद कर गई मियां साहब फरमा देने के मां मरे ते मापे मुके दे कंड खाली ते मा पाजे मद बख्शाओ ये कौन करे रखवाली शाम जदों कम तो आंदे हो ते अपने घर टीवी बंद करके अपने पुत्रां नूं नबी पाक दी सीरत दीआं गल्लां सुनाया करो ते अपनीआं बेटीआं नूं अम्मा आशा ते सैयदा ज़ादा दीआं गल्लां सुनाया करो ताकि इन्हां ते उन्हां दा रंग चढ़ जावे ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਨੌਜਵਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾਨਾ ਜਾਮੀ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾ ਦਿਓ ਪਰ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਥੱਕ ਗਿਆ ਹੂੰ ਹੈ ਉਧਾਰ ਕਰ ਲਓ ਚਲੋ ਮੈਂ ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਚਰਚ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮੌਲਾਨਾ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਮੁੱਲਾ ਜਾਮੀ ਰਹਿਮਤੁਲਲਾਹ ਅਲੈਹ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਆਸ਼ਿਕ ਔਰ ਦੀਵਾਨੇ ਕੁਤਬੇ ਅਜ਼ੀਮ ਕੁਤਬ ਦੇ ਮੁਸੰਨਿਫ
نبی پاک دے مدینہ دی تڑپ وچ نعت لکھی تے آ فرماندے نسیمہ جانی بے بتہا گزر کن احوال محمد را خبر کن فرماندے نے صبح دی ٹھنڈی ہوا جے تیرا مدینے چ گزر ہوے تے میرے ماہی نو میرا حال سنا دے آکھی سونے نو ہوا نہیں جے تیرا گزر ہوے میں مر کے بھی نہیں مردا جے تیری نظر ہوے ایک دن گلی چ کھڑے تے قافلہ گزریا پوچھا کتھے چلیو قافلے والے کہن لگے مدینہ طیبہ جا رہے اپنے آپ نو کہن لگے جامی ہر ویلے مدینہ مدینہ کرنا تے او ویکھ قافلہ مدینے جا رہے چل مدینے چلی گئے عقل کہن لگی تیرے کول ذاتے راہ کوئی نہیں سامان کوئی نہیں پیسے کوئی نہیں کیویں جاویں گا عشق نے راہبری کیتی تے اعلی حضرت دی زبان چ آکھیا جان و دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سار تو سامان گیا عشق کہن لگا تیری سوچ مدینے دماغ مدینے ذہن مدینے دل مدینے دھڑکنا مدینے تے سامان تے سارا ہی ٹر گیا تے رہ تے جامی تو ہی گیا چل مدینے مولانا جامی قافلے دے نال ٹر گیا رستے چ قافلے دے سردار نو پوچھدے نے مدینہ کتنی دور ہے انہیں آخر تین منزلاں تین راتاں دا سفر مولانا علی علی مولا جامی رحمت اللہ علیہ نالے ہن قافلے دے نال روندے جا رہے نالے نبی دیاں نعتاں پڑھدے جا رہے نالے مدینہ طیبہ جا رہے نالے پڑھدے جا رہے نے تیرے روزے تے آواں میں مدینے وچ رہن والے آ تیرے روزے تے آواں میں مدینے وچ رہن والے آ جالی سینے نو لاواں میں مدینے وچ رہن والے آ نوجوان روتے مدینہ طیبہ والا تا پردے لگے آ رہے پہلی رات ہی قافلہ رک گیا سارے پہ آرام کر دینے مولا علی ناتا پردے روندے ہیں ادھی رات اوے لے کے شتر سوار آیا انہیں آ کے پوچھے جامی کون ہے خیال آیا مینوں ایتھے جان دا کوئی نہیں توڑ کے قریب جا کے فرماؤں لگے میرا نام جامی ہے کہن لگا جامی نبی کریم فرما رہے نے سارے مدینے آ جاؤ جامی مدینے نہ آوے آپ دی چیخ نکل گئی رو کے مدینے والے ویکھے آو عرض کر دینے قبلی والے آو ہوا با مدینیوں گزر دیاں نے جانور پرندے بھی گزر دیں اپنے بھی آ رہے بیگانے بھی آ رہے سونیا روکدا کوئی نہیں ساری عمر اڈیکاں کردا رہے آو جاواں گا جا کے آکھاں گا کملی والے آو اگے سلام آؤں دا سی اج غلام آیا سنیا کیڑا گناہ ہو گیا جامی مدینے کیوں نہ آوے ساری رات روندیاں گزر گئی اگلا دیار آیا قافلہ ٹرے آؤ مولانا جامی سامان دے اندر چھپ گئے خیال آیا مینوں کوئی ویکھے نہ آپے جا کے ماہی نو راضی کر لواں گا نوجوان اگلی رات آئی سارے آرام کر رہے مولانا جامی پہ روندے نہیں ادھی رات ویلے اوہی شتر سوار آیا کہہ لگا جامی جاگا نبی کریم فرما رہے نے جامی مدینے نہ آیا وے مولانا جامی دی بھی رات روندیاں گزر گئی نوجوانو اگلا دیہاڑا آیا قافلہ ٹریا مولانا جامی قافلے دی بکریاں چ چھپ گئے اپنے گوڈے زمین نہ لگا لے کوڑیاں زمین نہ لگا لیاں بکریاں چ نیویں ہو کے ٹر دینے کو ویکھ کے روکے نہ آپے جا کے ماہی نو منا لواں گا جدو تیسری رات آئی سارے آرام کرے جامی پہ روندے سامنے مدینہ پیا نظری آوے ادھی رات ویلے اوہی شتر سوار آیا کہن لگا جامی سنیا نہیں جاگا نبی کریم فرما رہے نے جامی مدینے نہ آیا وے مولانا جامیوں دے قدم پھڑ لیں فرمایا جلدی جاؤ پوچھ کے آ کملی والے آ جامی نے کیڑا گناہ کر لے آئے ہیں جامی مدینے کیوں نہ ہویا بے ہیں انہیں پھڑ کے سینے دے نال لا لے آ کہن لگا میں نبی دے روزے دا پہرے دار ہوں تیری وجہ تو آج تین راتاں گزریاں نے
नबी पाक मेरी ख्वाब च आ रहे ने। मैं पूछया सी सुने जामी कोलों केड़ा गुनाह हो गया ओ मदीने क्यों ना आवे। मेरे आका ने फरमाया गुनाह कोई नहीं, जामी ओ इश्क लै के मदीने आ रहे हैं जो मेरी कबर दे आ गया। मैनू कबर चो निकल के सीने लाउना पै जाना, अपना हाथ कबर चो बाहर निकालिया जे मैं अपने नाने दा हाथ चूमन आया। शेख अहमद रिफाई दे वास्ते नबी पाक ने कबर अनवर चो अपना हाथ यदुल्ला वाला बाहर निकालिया ते आपने हाथ दा बोसा लिया। गौसे पाक फरमाते ने एक शेख अहमद रिफाई दी वजह तो मैं ते हजारां लोगां कमली वाले दी हाथ दी ज़ियारत कर ली सी। मेरे नबी अपने इंज दे दीवाने ते रखे ने जिहड़े हजूर दे रोज़े ते आवन। मेरे नबी आप इस्तकबाल फरमाते ने। अल्लाह करे अम्मा हलीमा दे महल दा सदका लन्ना वेड़िया ते बनेरिया ते डेरिया नूं सदा शाते आबाद रखे। अल्लाह करीम ये रौनक हमेशा इंजी लगिया रहे, ये बाजार ते गलियां इंजी नबी पाक दे मिलाद नूं हमेशा सजदियां रहन। अल्लाह हाजरी कबूल फरमाए। आमीन। वाखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह। सारे बैठ